23 तारीख 8वां महीना साल 2025। अरे मिट्ठू मत डाले रे, हमारे दांत में दर्द हो जाएगा। इसने अभी खाना भी नहीं खाया। पानी तो पी लो, मैं भी पानी पी रहा हूँ। पापा पापा मैंने दवाई बनाई है, मैंने दवाई बनाई थी। पापा मैंने दवाई बनाई। पापा पापा मैंने दवाई दी। लो तुमने दवाई खाओगे, मेरी दवाई है। 23 तारीख 8वां महीना साल 2025।